أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. گزشتہ نشست میں ہم نے مشرکین کے دسویں شبہ کے جوابات کا سلسلہ شروع کیا تھا، اور ان کے دو طرح سے جواب دیے گئے کہ ان کو کیا کہا جائے گا. انہی کے لیے تیسرا جواب جو ان کا اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن نے کہا کہ وہ کافر ہیں، وہ نہ قرآن کو مانتے تھے، نہ نبی کو مانتے تھے، نہ وہ نمازیں پڑھتے تھے، ہم یہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، یہ بھی کرتے ہیں، تو ان کے لیے تیسرا جواب یہ ہے کہ قبیلہ بنو حنیفہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے، مسلمان ہو گئے تھے، اذانیں کہتے، نمازیں پڑھتے، روزے رکھتے، وہ سارے کام کرتے تھے، اور انہیں کافر کیوں قرار دیا گیا اور ان سے صحابہ کرام نے جنگ کیوں کی؟ تو ظاہر ہے کہ وہ فوری طور پہ مشرق یہ بتائے گا کہ انہوں نے مسیلمہ کذاب کو نبی مان لیا تھا. جب ایک آدمی کو اس کے مرتبے سے بلند کرنا، ایک امتی ہے اس کو نبی مان لیا، تو وہ کافر قرار دیے گئے. اور یہی کام میرا خیال ہے کہ ہمارے پاک و ہند میں بھی ہوتا آ رہا ہے. قادیان سے ایک آدمی اٹھا، مرزا غلام احمد، تو اس نے کہا میں نبی ہوں. اور پاکستان کی پارلیمنٹ نے اسے، صرف علماء نے نہیں، علماء نے پہلے کافر قرار دیا، کافر قرار دیے رکھا، ایک عرصے تک یہ سلسلہ چلتا رہا، اور بالآخر پاکستان کی پارلیمنٹ نے بھی انہیں کافر قرار دے دیا. مرزا اور اس کی پارٹی جو بھی ختم نبوت کا منکر ہیں وہ کافر ہیں. اسی طرح مسیلمہ کذاب اور اس کی جماعت جو ہے ان کو کافر قرار دیا گیا، کیونکہ انہوں نے مسیلمہ کو، ایک امتی کو، نبی کے درجے پر فائز کر دیا. اب یہ ایک نبی کے درجے پر فائز کریں مشرکین، انہیں کافر قرار دیا جائے، اور بعد میں لوگ آئیں جو اپنے ولی کو نبی سے بھی اونچا لے جائیں. وہ جو میں بات ذکر کر رہا تھا، عبدالقادر کا واقعہ، شیخ عبدالقادر جیلانی کا، شیخ عبدالقادر جیلانی یقیناً اس واقعے سے بری ہیں. جیسا کہ عموماً جو اولیاء ہیں وہ ہماری حکایات، ہمارے قصے اور کہانیوں سے بری ہیں، ہم نے جوڑ کر قصے ان کے ساتھ لگا رکھے ہیں، ان لوگوں ان کے فرشتوں کو بھی معلوم نہیں ہوگا کہ یہ کیا باتیں ہیں. انہیں یہ علم نہیں ہے کہ ہمارے بعد، ہمارے پیچھے، ہمارے مزاروں پر ہماری قبریں بنا کے کیا کیا جا رہا ہے، وہ نہیں جانتے ہوں گے یقیناً، لیکن لوگوں نے یہ سلسلہ شروع کر رکھا. جب مسیلمہ کذاب کو نبی مان لینے کی وجہ سے پورے قبیلے کو کافر کرا دیا گیا، ان سے جنگ کی گئی، تو بعد میں جب بھی قیامت تک کوئی کسی آدمی کو اس کے مرتبہ سے اٹھا کے نبوت پہ لے جائے گا تو وہ کافر کر دیا جائے گا. اور ہمارے پیر حضرات جتنے بھی ہیں، ان کے مریض ان کو نبوت کے درجے تک لے جاتے ہیں، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم میں بتا دیا کہ میں غیب نہیں جانتا، میں غیب نہیں جانتا، اور پیروں کو یہ مانتے ہیں کہ یہ غیب بھی جانتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو نبی سے بھی اٹھا اٹھا دیتے ہیں.
इनके इस हालत में कुफर के फतवे या शिरक के फतवे, ख़ास तौर पर इनके मुशरक होने में क्या शक बाकी रह जाता है? इनका पीर गैब जानता है, बल्कि अजीब एक वाक़या है, कहते हैं कि इनकी तो पीरों की बिल्लियाँ भी गैब जानती हैं। एक वाक़या ज़िक्र किया हमारे मौलाना मंजूर साहब ने, कहते हैं कि किसी के घर मेहमान आ गए और उनकी बिल्ली की आदत थी कि जितने मेहमान आते उतनी मर्तबा वो म्याऊं करती थी। पांच मेहमान आए तो पांच मर्तबा म्याऊं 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 करेगी। एक दिन मेहमान आ गए, मेहमान आठ थे, बिल्ली ने सात मर्तबा म्याऊं किया। मुरीदों ने कहा, सरकार बिल्ली को कुछ हो गया है, मेहमान आठ हैं और ये सात मर्तबा म्याऊं कर रही है, यानी तुम्हारी बिल्ली को आज कुछ हो गया। तो पीर साहब ने कहा, नहीं, हमारी बिल्ली को कुछ भी नहीं हुआ, हमारी बिल्ली बहुत समझदार है, मेहमान असल में सात ही हैं, आठवां वहाबी है और हम वहाबियों को मेहमान नहीं मानते। ये तो फैली तौर पर आ, इनके इनके शिर्क या इनके मुशरक होने में क्या शक किया जा सकता है कि जिनकी बिल्लियाँ भी, पीर तो पीर, इनकी तो बिल्लियाँ भी इल्मे गैब जानती हैं, कितने मेहमान आएंगे, कितने मेहमान आ रहे हैं। तो इनको इसलिए, और फिर शेखुल इस्लाम के ज़माने में ये कोई नाम है, यूसुफ़ है और शमसान है, या शम्स व कमर समझ ले कि सूर्य चांद की पूजा करने वाले हों, या शमसान नाम के आदमी हैं उनकी पूजा करने वाले हों, इस किस्म के लोगों को अगर वो नबी का दर्जा देंगे तो उनको मुशरिक करार क्यों ना दिया जाएगा? नबी का दर्जा दें या अल्लाह जब्बार उस समावात वाल अर्ज़ का दर्जा दें, तो ज़ाहिर है कि वो तो फिर बिल्कुल ही क्या गुजरा ना। अभी अल्लाह का दर्जा देने वाले भी हैं, कभी तो ऐसे सोचे आदमी लगता है कि कैसे हो सकता है कि कोई किसी इंसान को अल्लाह का दर्जा भी देगा, और ऐसे लोग मौजूद हैं। आपको और कोई मिले ना मिले, आप शिया की तारीख पढ़ के देख लें, शिया की किताबें पढ़ के देख लें, शिया हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को उलूहियत के मकाम पर मानते हैं, यानी उन्हें माबूद और अल्लाह मानते हैं, या अल्लाह के समझने के साथ दूसरा अल्लाह मानते हैं। ये बिल्कुल हकीकत है। और शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात कही है बड़ी काम की, कहते हैं कि शिया को अलल इतलाक काफ़र ना कहो, और शिया को अलल इतलाक मुसलमान भी न मानो। यानी ये कहो कि सब शिया काफ़र हैं, ये गलत है, ये कहो सब शिया मुसलमान हैं, ये भी गलत है। इनमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनके अकायद कुफ्रिया हैं, और वो अकायद कुफ्रिया गिने, उनकी तो ज़ाहिर है कि मिनहाज सुन्ना तूल तवील किताब है, अकायद गिने कि जो हज़रत अली को उलूहियत के मकाम पर फायज कर दे, जिब्राइल अमीन को गलत कहे कि उन्हें आना, उन्हें भेजा गया था अली के घर, वो चले गए नबी के घर, कहते हैं कि जिब्राइल इस्लाम से गलती हो गई थी, और जो ये माने कि कुरान करीम नाकस है, ये 40 सपारे था और 30 सपारे रह गया, 10 सपारे इसमें से कम हैं, और वो 10 सपारे भी कहाँ गए? कहते हैं कि हज़रत आयशा की बकरी खा गई। हज़रत आयशा पत्तों पे और मुख्तलिफ़ चीज़ों पे लिखा हुआ था, कुरान कहते हैं हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की बकरी खा गई थी। और एक और इजाफी बात ये कि उन्हीं 10 सपारों में सारे के सारे फ़ज़ाइल हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा के थे। कितनी पढ़ी लिखी और फ़कीह किस्म की बकरी होगी वो, कि हज़रत अली से मुतल्लिक़ आयत चुन के वो खा गई और बाकी जो हैं वो छोड़ दी। अब जिनके ये अकायद हैं, शेखुल इस्लाम कहते हैं कि वो खुला हुआ काफिर है, और जिनके अकायद ये नहीं हैं वो सिर्फ़ तफजील अली, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को अफजल मानते हैं या अहक बिल खिलाफा मानते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी को बाद में और हज़रत अली को पहले खलीफा होना चाहिए था। वो जो हमारे यहाँ पाक हिंद में मशहूर है ना, दमा दम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर, दमा दम मस्त कलंदर अली का पहला नंबर होना चाहिए, वो नारा शिया ने लगाया हुआ है, हमारे सुन्नी लगा रहे। और अजीब अलबियाँ है हमारे सुन्नियों का कि काम शिया के कर रहे हैं ये हमारे सुन्नी। अब उनकी तफसील नहीं,
मैं सिर्फ इशारा एक दो देता हूँ। कुंडे शिया ने शुरू किए, 22 रजब वाले कुंडे शिया ने शुरू किए। और शुरू क्यों किए? हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इस तारीख को वफ़ात हुई है। हज़रत माविया रज़ी अल्लाह अन्हो का गुनाह क्या है कि वो यजीद के वालिद हैं। इसी दुख में आके उनकी वफ़ात पर खुशियां मनाईं और मिठाइयां बांटी और खाईं। कुंडे असल में वो हैं, किसी खुशी में जो मिठाई बांटी जाती है कि यजीद का बाप आज मरा, इनको खुशी हुई। हमारे अहले सुन्नत को क्या तकलीफ़ है कि ये भी कुंडे बना रहे हैं? और आपके लिए यकीनन होगा कि पाकिस्तान इंडिया में ये बिदत सुन्नियों में भी है और हमारे लोगों में। ताज़िया शिया निकालते थे, अब सुन्नी भी निकाल रहे हैं। हमारा ये अलमिया है कि हम इधर उधर से आई हर चीज़ को कबूल कर लेते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जो ये अकायद रखता है वो भी मुसलमान नहीं है। और कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शामा कदालिका यतबाउल्लाहु अला कुलूबिल्लज़ीना ला यालमून, अल्लाह मोहर लगा देता है उन लोगों के दिलों पर। ये लोग मुसलमान बनकर कुफर की वादी में जा घुसते हैं सिर्फ अपने करतूतों की वजह से या अपने गलत और गुमराह अकायद की वजह से। इन्हें यह भी कहा जाएगा कि तुम कहते हो कि हम तो कलमा पढ़ते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, और वो तो चूँकि कलमे के मुनकर थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकजीब करते थे, नमाज़ें नहीं पढ़ते थे। उनके सामने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़िया मौजूद है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने लोगों में से कुछ लोगों को आग में जलाया था। वाक़िया तारीख़ में मारूफ है, अगरचे उनके इस अमल को बाद सहाबा ने नापसंद किया, कहा कि आग से जलाना नहीं, कत्ल करवाते ठीक है, तलवार से करवाते, जैसे करवाते, लेकिन आग में ना जलाते, क्योंकि आग में जलाना अल्लाह का खासा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आप एक सफ़र में आ रहे थे, रास्ते में देखा कि चींटियों का ग्रौंदा है। ग्रौंदा तो मालूम है ना, ज़मीन से मिट्टी निकाल निकाल के ज़मीन के ऊपर वो बहुत सारा पहाड़ नमा एक घर बना लेते हैं। और किसान लोगों को आदत होती है कि ये हमारी पहली का चौथा कोना सारा ख़राब कर दिया है, वो उसको तोड़ने के चक्कर में किसी ने उसको उस ग्रौंदे को थोड़ा काट कर उसके अंदर आग लगाई हुई थी कि ये सारी मर जाएंगी तो मिट्टी निकल जाएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन थे, आपने देखा कि मिट्टी एक ग्रौंदे को, चींटियों के ग्रौंदे को आग लगाई गई है। आपने अपने सहाबा से मुखातिब होकर फरमाया, ला यंबगी लाहदिन अन युअज्जिबा बिन्नार इल्ला रब्बुन्नार, किसी को ये लायक नहीं है कि किसी को वो आग के साथ अजाब दे, ये खासा सिर्फ रब्बुल आलमीन का जो आग का खालिक। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के इस वाक़िया पर बाज़ अहले इल्म ने, बाज़ उलमा ने, उस वक़्त के उनके साथियों ने एतराज़ किया, लेकिन ये हकीकत है कि उन्हें मारा गया आग से, किसी भी तरह कत्ल किया गया। और वो सारे के सारे इस्लाम का दावा करते थे कि हम मुसलमान हैं, और मुसलमान थे, साथी थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के, और वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के साथी हैं। उन्होंने सहाबा किराम से इल्म हासिल किया था और दीन मानते थे, सब थे, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में उनका अकीदा जो है वो ये अलूहियत वाला अकीदा हो गया था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को उन्होंने हद से आगे बढ़ा दिया, जैसे कि बाद वाले लोग यूसुफ़ को, शमसान को, और ये और वो को बढ़ाते हैं। तो सहाबा के नाम ने उनके कत्ल पर, उनके कुफर पर इत्तेफाक किया कि ठीक है, ये कुफर काफर भी हैं, इनको कत्ल करना भी ज़रूरी है। जो नुक्ता इख्तलाफ था वो था कि इनको कत्ल कैसे किया जाए या किया गया। तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु क्या ख्याल है कि वो मुसलमानों को काफर कर देते थे? जो कुफर की वादी में गया अपने किसी फेल की सबब, उसे काफर कर दिया गया और उसे कत्ल का कहा गया कि ये मुर्तद हो गया है। लिहाजा इनका ये कहना कि तुम किन को काफर करार दे रहे हो जो कि कलमा पढ़ने वाले हैं और ये करने वाले हैं, कलमा के साथ साथ जो करतूत इस तरह का करेगा, इस्लाम से निकलेगा, उसको सजा दी जाएगी। अब एक आदमी मुसलमान हुआ नहीं, उसे मुसलमान करने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। ला इकराह फिद्दीन जो है, इसका माना यह है कि उसे मुसलमान बनाने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा,
लेकिन मुसलमान हो जाए तो मुसलमानी के जितने फ़राइज़ हैं, इस्लाम के वाजिबात हैं, उनको अपनाने पर मजबूर किया जाएगा। ला इकराह का ताल्लुक है इस्लाम में दाखिल होने तक। काफर को जबरन आप मुसलमान नहीं कर सकते, ला इकराह फिद्दीन। लेकिन मुसलमान हो जाए और कहे मैं ज़कात नहीं दूंगा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उनके साथ जंग की, माने इन्हें ज़कात के साथ जंग की। मुसलमान होकर इस्लाम में दाखिल होकर अगर वो कोई भी किसी भी फरीदा का किसी भी वाजिब का इनकार कर देता है तो वो इस्लाम से निकल जाएगा और उसके साथ जंग करना ज़रूरी हो जाएगा। एक जवाब उनका ये भी है कि बनू उबैद अल-क़द्दाह ये एक कबीला है, बल्कि यूँ समझें कि ये फ़ातमी जो हैं, फ़ातमी शिया, बातनी शिया, ये वो लोग हैं जिनका मगरब, मराकश और मिस्र ये बनी अब्बास के ज़माने में इन इलाक़ों के हाकम हो गए थे, और वो सारे के सारे अशहद अल्लाह इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मद रसूलल्लाह पढ़ने वाले थे, इस्लाम का दावा करते थे, जुमा जमात के कायल थे। लेकिन जब उनसे शरीयत के मुखालिफ कुछ काम उनसे सादर हुए तो उस वक़्त उन्हें, जब शरीयत के ख़िलाफ़ उनसे चीज़ें सादर हुई तो उस वक़्त वक्त के उलमा ने उन सब के बारे में कुफर का फतवा दिया। और वो लोग जो फ़ातमी कहला रहे हैं ये कोई 200 साल के करीब हाकम रहे इन इलाकों के, और उन्होंने जब इस्लाम और शरीयत के ख़िलाफ़ अपने काम शुरू किए तो उस वक़्त उनको बाकायदा काफ़र कर दिया गया। उनके काफ़र होने पर अहले इल्म का बाकायदा इजमा मौजूद है, और उनका जो तसल्लुत था वो बिलादुल हरमैन तक भी पहुंचा, लेकिन इस बात पर अहले इल्म ने इतराज़ किया है कि हरमैन शरीफ़ैन तक वो नहीं गए, बल्कि उनका मामला जो है थोड़ा पीछे पीछे ही ख़त्म हो गया था। उनके पास मिस्र, कैरवान, पूरा अफ्रीका, शाम, ये थे बिल इत्तफाक़, लेकिन हरमैन तक वो इस अंदाज़ से कि जैसे वो रहें भी शरीयत के कुछ अहकाम के मुनकर और वो हाकम भी रहें और हरमैन पर भी रहें, ये बात जो है वो नहीं मानी गई। उनका एक जवाब ये भी दिया जाएगा कि पहले लोगों को सिर्फ इसलिए काफर नहीं करार दिया गया था कि उन्होंने शिर्क और तकज़ीब रसूल और कुरान को जमा कर लिया था, बास का इनकार करते थे, उनको पहले लोगों को इन उमूर पर काफ़र करार दिया गया, कुरान को नहीं मान रहे और नबी सल्लम की तकज़ीब की बास का इनकार किया, तो अहले इल्म ने वही बात जो पहले मैंने ज़िक्र की है कि अहले इल्म ने अपनी किताबों में बकायदा बाब अल इर्तिदाद या बाब हुक्मुल मुर्तद जो ज़िक्र किया है वो मुसलमानों में से ही निकलने वाले हैं। मुसलमानों में से अगर कोई किसी काम का इनकार कर देता है, फरीज़ा का इनकार कर देता है, तो वो मुर्तद हो जाएगा, निकल जाएगा दीन इस्लाम से। लिहाजा ये कि बिला वजह किसी को इस्लाम से निकाला जाएगा, ऐसा ना कभी हुआ है ना होगा, ना अहले इल्म इस बात को गवारा करते हैं। लेकिन अगर कोई मुसलमान होते हुए किसी ऐसी बात का इकरार करता है या किसी ऐसे काम का इनकार करता है जो शरीयत का हिस्सा है, तो उस वक़्त उस बात को नहीं माना जाएगा, बल्कि उस कायल को काफर करार दिया जाएगा। उनके जवाब के तौर पर ये भी कहा जाएगा कि जिन्होंने, जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया यहलफून बिल्ला है मा कालू, यहलफून बिल्ला है मा कालू वलकद कालू कलिमत अल कुफ्र व कफर उबादा इस्लाम हम, कस्में खाते हैं कि उन्होंने ये बात नहीं कही हालांकि उन्होंने ये बात कही है, और मुसलमान होने के बाद वो काफिर हो गए। और ये कौन लोग थे जो ग़ज़वा तबूक में रूमियों के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए नबी सल्लम के साथ मौजूद हैं? अब बताइए कि इनके मुसलमान होने में कुछ शक हो सकता है? नबी सल्लम के साथ हैं, ग़ज़वा तबूक में रूमियों के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए गए हुए हैं, और उस जंग से वापसी के दौरान रास्ते में उनका जो ख़ास तौर पर मुनाफिकीन का टोला था, उन मुनाफिकीन के टोले ने कई एक बातें कहीं, जिनमें से एक बात ये भी है कि
उनका जो सरदार था अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल, बाप का नाम भी अब्दुल्ला है, आगे सहाबी बेटा सहाबी है उसका नाम भी अब्दुल्ला है, अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल सहाबी है, और अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल ये रईसुल मुनाफिकीन है। रईसुल मुनाफिकीन ने कहा कि हम जब यहाँ से वापस जाएंगे तो जो हम हैं वो ज़लील लोगों को मदीना से निकाल देंगे, और ये बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गई, और उसका दिल में इरादा या कसद क्या है, वो मुसलमानों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा को नऊज़ु बिल्लाह इन लोगों को समझता था कि ये हमसे ज़्यादा हमसे जलील हैं, यानी हम इनसे आला हैं, तो कहा कि हम मदीना में जाके जलील लोगों को मदीना से निकाल देंगे। बात पहुंची नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तहकीक की गई, उन्होंने इनकार कर दिया, कहा कि ऐसा नहीं हुआ, गुआ गुजारे गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की में बता दिया वाला कद कालू, इन्होंने ये कहा है, ये कसम उठा के कहते हैं कि नहीं, लेकिन यकीनन उन्होंने कलमा कुफर कहा है। एक बात ये थी, और एक इसने अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल ने कहा था कि इसकी तो मिसाल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके बदबخت ने कहा, इसकी तो मिसाल ऐसी है जैसे हमारे कहते हैं ना, जिसम मिन कल्बक या कुल्क, तुम कुत्ते को पालो वो कुत्ता तुम्हें ही खा जाएगा। इतने घटिया दर्जे पर उतर कर उस बदबخت ने ये मिसाल भी अपने लोगों में बयान की, तो उन लोगों को काफर करार दिया गया। मुनाफिक काफरों से भी बड़ा दर्जा है, लेकिन जब ये बातें आ गईं तो उसके बाद उनके साथ बाकायदा जो सलूक किया गया उसका ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में ये किया है, यहलिफून बिल्लाह मा कालू वलकद कालू कलिमतल कुफ्र व कफरू बादा इस्लाम हैं, मुसलमान हुए, कलमा पढ़ा, नमाज़ें पढ़ते रहे, रोज़े रखते रहे, ज़कातें सारा कुछ करते रहे, लेकिन जब ये कलमा कहा तो वो इस्लाम से निकाल दिए गए, यानी उनको बिला वजह नहीं निकाला गया, इस्लाम से निकले एक कलमा कहने के नतीजा में। और जो हमारे सारी ज़िंदगी वो काम करते रहते हैं जो सरासर शिर्क हैं, और अगर उन्हें कहा जाए मुशरिक तो वो कहे कि मुझे कैसे मुशरिक कहते हैं, कलमा ने कहा ना कि कोई लोग कहते हैं जी मुसलमान मुशरिक हो ही नहीं सकता, आज मुसलमान की ज़िंदगी लत पत है शिर्क के साथ, और कहे कि मैं मुशरिक नहीं हो सकता तो पता नहीं मुशरिक कब होगा। सूरह तौबा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत 65 और 66 में, ये सूरह तौबा की ही आयत 74 है पहली, यहलिफून बिल्लाह कसमें खाते हैं कि हमने ये नहीं कहा, आयत 65 और 66 में है, वह कदालिक लदीन क़ाल लफ़ी, वो ये लोग हैं, वाला इन सअलतहुम लयकूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नखूज़ु व नलअब, हम तो महज खुश गप्पियाँ कर रहे थे, खेल तमाशा कर रहे थे, ये अल्फाज जो कहे उन्होंने, हम तो ऐसे बस बातें कर रहे थे, कोई ऐसा हमारा इरादा नहीं था। अल्लाह ने फरमाया कुल कह दीजिए अबिल्लाह व आयात ही व रसूल ही कुंतुम तस्तहज़िऊन, क्या तुम अल्लाह उसकी आयात और उसके रसूल के साथ मजाक, इन चीज़ों को मजाक में ले जाओगे, इनका मजाक उड़ाओगे, ला ततदरू, अब तुम्हारे उज़र माजरत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कद कफर तुम बादा ईमानिकुम, तुम ईमान लाने के बाद अब काफर हो चुके हो। और पहले ये बात पहले भी गुजर गई है कि अगर कोई ला इल्मी में कोई बात कहे और फिर तौबा तायब हो जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ़ करने वाला है। पहले जब कहा गया इजअलना आलिहा कमाल हम आलिहा, इजअलना इलाहन कमाल हम आलिहा, मूसा अलैहिस्सलाम को कहा ना उनकी कौम ने, तो उन्होंने ये करके नहीं दिखाया, सिर्फ एक मुतालबा किया, नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने मना किया, मना हो गए। ऐसे ही सहाबा इकराम का वाक़या भी मौजूद है कि सहाबा इकराम ने भी कहा था इजअलना इलाहन इजअलना ज़ात अनवात, हमारे लिए भी एक ज़ात अनवात, एक दरख्त जिसकी पूजा की जाया करती थी, हमारे लिए भी कोई ऐसा करें, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना कर दिया, गोया के उनसे एक बात निकली लेकिन उस पर अमल नहीं हुआ। जब अमल नहीं हुआ और वो रुजू करके तौबा तायब हो गए, मामला उनका ख़त्म हो गया। उनका एक शुबा है, बारहवां शुबा,
कहते हैं तो कफ़रूना मिनल मुस्लिमीन उनासन यशहदून अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ये शुबा मैंने जो भी जिक्र किया है जिसका जवाब कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले हैं तुम उनको काफ़र करार देते हो। और कहते हैं कि ज़रा इस जवाब को गौर से पढ़ो, ये जो जिक्र मैंने किया कुरान करीम की आयात और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इरशाद हैं और सहाबा का वो कहना है कि हमारे लिए ज़ात अनवात, कहते हैं कि ज़रा गौर से देखो कि इसमें आपको नफ़ा बख्श चीज़ ये मिलेगी कि उन लोगों ने ये बात करके नहीं दिखाई, एक मुतालबे की हद तक बात रही, मुतालबा किया ख़त्म हो गया, रुजू कर गए, मामला ख़त्म हो गया। अब उनको आप उसी तरह कहें कि इनको भी मुशरिक करार दिया क्यों नहीं गया, उन्होंने कुछ किया ही नहीं, एक बात हुई आई और चली गई निकल गई। उनका बारहवां शुबा ये है, कहते हैं कि बनी इसराइल को काफर करार नहीं दिया गया, और इसी तरह जिन लोगों ने ये कहा था कि हमारे लिए ज़ात अनवात बनाइए उन्हें भी काफर करार नहीं दिया गया। भाई जब उन्होंने वो काम किया ही नहीं तो काफ़र करार कैसे दिए जाते, मुतालबा किया, मुतालबा किया कि हमें ज़ात अनवात चाहिए, मुतालबा किया कि हमारे लिए भी एक और खुदा बना दी जैसे उनका फलां का खुदा है, ना ये मुतालबा नाफज हुआ ना उस पर अमल किया गया, और उन्होंने नबी के कहने से रजू कर लिया, मामला ख़त्म हो गया। अगर तो वो कर गुज़रते, वो मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए कोई दूसरा इलाह मुकर्रर कर देते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के लिए ज़ात अनवात मुकर्रर कर देते तो बात होती कि भाई ये मुशरिक हुए। तो इसका माना तो ये होता कि नबियों ने अपने हाथों शिरक करवाया, और ऐसा महाल है नामुमकिन है कि कोई नबी शिरक के किसी मामूली काम का भी इर्तकाब करे और दूसरों के लिए वो उसकी बुनियाद बना दे, ऐसा तो बिल्कुल ही नामुमकिन। लिहाजा उनका ये कहना कि उनको काफर करार नहीं दिया गया, बनी इसराइल ने और इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने वो फेल सर अंजाम नहीं दिया था, और इसमें कोई इख्तलाफ वाली बात नहीं है। और हमारे लोग जो हैं वो मुख्तलिफ किस्म के शिरक में मुबतला होते हैं और उसके बारे में कुछ ज़्यादा जानते भी नहीं, बाज़ दफ़ा ऐसा भी है कि शिरक में मुबतला हैं और ये नहीं मालूम कि शिरक है या नहीं, यानी लाइल्मी के आलम में इस हद तक वो उतर जाते हैं। लिहाजा चाहिए कि आदमी अच्छी तरह अहले इल्म के साथ राबता रखे, मालूमात हासिल करता रहे, पढ़ता रहे, सीखता रहे, कहीं ऐसा ना हो कि लाइल्मी में शिरक में मुबतला रहे और उसे पता भी ना हो, ऐसा ना हो। एक शुबा है उनका तेरहवें नंबर पर, वो कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा बिन जैद बिन हारसा रज़ी अल्लाहु अन्हो को मना कर दिया, उनके उस फेल पर नकीर की, उनके फेल को नापसंद किया जब उन्होंने एक आदमी को कत्ल कर दिया, और ये वाक़या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा, और वाक़या जो है वो सही बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाहु अन्हो किसी आदमी के पास किसी शख्स को कत्ल करने लगे तो उसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, यानी कलमा पढ़ लिया। अब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने का माना यह है कि मुसलमान हो गया। हज़रत उसामा ने फिर भी उसे कत्ल कर दिया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो। अब हज़रत उसामा रज़ी अल्लाहु अन्हो ने उनको क्यों कत्ल किया, वाज़ह सी बात है कि उन्होंने अपने तौर पर यह समझा कि इसने अब तलवार के नीचे आकर डरते हुए कलमा पढ़ा है महज अपनी जान बचाने के लिए, वरना असलन ये मुसलमान नहीं हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बात आई तो आपने फरमाया अक़तलता हूँ बाद अमा काला ला इलाहा इल्लल्लाह, उसामा तुमने उस आदमी को उस वक़्त भी कत्ल कर दिया जबकि उसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया था, यानी वो ला इलाहा पढ़कर मुसलमान हो चुका और तुमने उसे कत्ल कर दिया। गोया के ये नकीर थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु के उस फ़ेल पर। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है उमिरतु अन उकातिल अन्नास हत्ता यकूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, मुझे ये हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों के साथ जिहाद करता रहूँ यहाँ तक के वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह दें। और इस मौजू की और भी अहादीस हैं कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहे
उस पर क़िताल नहीं है, उसको कत्ल नहीं किया जाएगा। इसमें भी आपको क़िताल करने का हुक्म है, कब तक? हत्ता यकूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, जब ला इलाहा कह दे क़िताल ख़त्म हो गया। और जाहिल लोग जो हैं उमूमन वो ये मराद लेते हैं कि जिसने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह वो कभी भी काफ़र करार नहीं दिया जा सकता और ना ही उसे कत्ल किया जा सकता है, चाहे वो कुछ भी करता रहे। अब मसला है यहाँ आके, चाहे वो कुछ भी करता रहे, अगर मुसलमान हो गया, इस्लाम ले आया और उसके बाद उसने उस इस्लाम पे अपने आप को कायम नहीं रखा, किसी भी फेल का इनकार करने पर काफ़र करार दिया जाएगा। और मुर्तद जो है, मुर्तद की सज़ा सज़ाए मौत है। एक आदमी मुसलमान होकर कुफर में जाता है यानी दोबारा इस्लाम से निकल जाता है, किसी एक फेल की वजह से अलग बात है, इस्लाम में आकर इस्लाम से निकल जाए तो उसे मुर्तद कहा गया। और मुर्तद की सज़ा जो है मन बदला दीन हो, जिसने दीन तब्दील कर दिया अपना, यानी इस्लाम से कुफर में चला गया, उसकी सज़ा सज़ाए मौत है। अब ये नहीं कि एक मरतबा कलमा पढ़ लिया तो अब वो हमेशा के लिए, अगर कलमा पढ़ लिया कलमे पर अमल भी जारी रखा तो ठीक है, और अगर उस पर अमल जारी नहीं रखेगा तो फिर उनका जो है हिसाब लिया जाएगा, उनको काफ़र करा दिया जाएगा, मुर्तद करा दिया जाएगा, उनके साथ बाकायदा जिहाद किया जाएगा। कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद से क़िताल किया। शेखुल इस्लाम उनके इस शुबे का या इस एतराज़ का जवाब देते हैं कि जब कोई कलमा पढ़ ले तो फिर उसको कत्ल नहीं करना, हज़रत उसामा बिन ज़ायद का जो अमल था उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकीर की। आपका इरशाद है कि जब तक कोई कलमा ना पढ़ ले मैं जंग जारी रखूँगा, कलमा पढ़े जंग ख़त्म कर दूँगा। कहते हैं कि कलमा वाले को तुम ऐसा कैसे करते हो? शेखुल इस्लाम कहते हैं कि ये हमें मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के साथ क़िताल किया, यहूदियों के साथ जंग किया आपने, उनके लोगों को कैदी बनाया, जबकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते थे। ला इलाहा की हद तक तो इधर के यहूदी भी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं, अल्लाह को तो वो सारे मानते हैं ना, उनका इनकार है मोहम्मद रसूलुल्लाह और शरीयत इस्लामिया से। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने बनी हनीफा, वही मुसलमा कज़ाब और उसकी जमात सियात के साथ जंग की, जिहाद किया, जबकि वो भी कलमा पढ़ चुके थे। कलमा पढ़ चुका और फिर जो भी करे उसको काफर मुशरिक नहीं करार देंगे, जंग नहीं होगी, ये उनका एतराज़ जो है वो बिल्कुल बूदा एतराज़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये काम कर दिया तो माना ये कि हमारे लिए आपने एक तरीक़ाकार वज़ा फरमा दिया, एक सुन्नत हमारे लिए कायम कर दी कि अगर मुसलमान होकर किसी आदमी को उसके मकाम से उठा के नबूवत पे ले आता है क़िताल किया जाएगा, जंग की जाएगी, और इसी तरह किसी आदमी को उसके मकाम से बढ़ा दे या किसी वाजिब और फरीजे का इनकार कर दे, मुसलमान होकर किसी एक का कलमा पढ़ता रहे लेकिन अगर वो किसी वाजिब का इनकार करता है तो उसके साथ भी क़िताल किया जाएगा या उसे दीन से खारिज शुमार किया जाएगा। ऐसे ही जो लोग हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों जलाए गए, वो नमाज़ें पढ़ते थे, इस्लाम का वो दावा करते थे, और ये सारे लोग जो हैं मुकर्रूना अन्न मन अनकरल बाथ कुफ़रा व कुतला, ये बात ये मानते हैं कि जो बास का यानी मरने के बाद उठाए जाने का इनकार करता है उसको कत्ल किया जाएगा, काफर करार दिया जाएगा। वलो काला ला इलाहा इल्लल्लाह, अगरचे वो ला इलाहा कहे, और जो शख्स इस्लाम के अरकान में से किसी रुकन का इनकार करता है तो उसे भी काफर करार दिया जाएगा, कत्ल किया जाएगा, वो चाहे कुछ भी कहे। अब इसे कोई इन लोगों को जिन्होंने मुसलमा को नबी बना लिया या जो आदमी किसी इस्लाम के वाजिब का फरीजे का इनकार कर देता है उसे कलमा कोई फ़ायदा नहीं देगा। अगर फ़ायदा हर हाल में दे, कलमा पढ़ लिया है अब ये जो कुछ भी करेगा इस पर कुछ दूसरा हुक्म नाफिज़ नहीं होगा तो फिर तो ठीक है। जब कलमे के बावजूद इन लोगों को कत्ल किया गया, इनके साथ जंग की गई, तो इसका माना ये हुआ कि इनके कलमे ने इन्हें कोई फ़ायदा नहीं दिया। कलमा पढ़कर भी ये पूरे मुसलमान ना रहे बल्कि अपने बाज़ अफ़ाल की वजह से इस्लाम से ये खारिज करार दिए गए, खारिज हो गए। और एक वाक़या पेश आया जो कि सहाबा किराम के साथ ही था।
एक आदमी ने ज़कात देने से इनकार कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बात आई कि फलाने ज़कात से इनकार कर दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा उसके ख़िलाफ़ एक लश्कर भेजा कि उसको उसके साथ जंग की जाए। नतीजा सामने आया कि उस शख्स ने तो ज़कात देने से इनकार किया ही नहीं। जिस आदमी को तहसीलदार मुकर्रर किया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उस आदमी ने किसी वजह से आके गलत बयानी से काम लिया और कहा कि नहीं जी उन्होंने ज़कात दी नहीं, जबकि ये जिसके बारे में कहा गया कि उन्होंने ज़कात दी ही नहीं है, वो इतने पक्के मुसलमान हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गए, ज़कात का हुक्म सुन के गए, जाके अपने कबीले के लोगों से ज़कात इकट्ठी की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बाकायदा अहद करके गए कि मैं अपने लोगों से ज़कात इकट्ठी करूँगा, आप अपना आदमी भेजना, मैं उसके हाथ भेज दूँगा। उसने ज़कात इकट्ठी कर ली और इंतज़ार करता रहा कि क्या वजह है कि कोई आदमी नहीं आ रहा, और ये आदमी गया नहीं, वहाँ तक पहुँचा नहीं, ऐसे ही आके कह दिया कि उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया है। इसी अरसे के दौरान उन्होंने बाकायदा परेशान होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आने का इरादा कर लिया कि हम जाके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि आपका तहसीलदार ज़कात लेने के लिए क्यों नहीं आया, कहीं आप नाराज़ तो नहीं हो गए। तब जाके ये बात खुली कि उन्होंने इनकार नहीं किया, वो तो देने के लिए मदीना तक पहुंच गए हैं कि हमने तो तैयार करके रखी हुई है कि आके कोई उठा के ले जाए। गलत फहमी से या किसी भी तरह से उस आदमी ने ये बात आके गलत पहुंचा दी और कहा कि उसने इनकार किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर हमला करने का इरादा कर लिया। तो उस वक़्त ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये आयत भी नाजिल फरमाई कि जब तुम्हारे पास कोई ख़बर आए, या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन जाअकुम फासिकुन बिनबअइन फतबय्यनु अन तुसीबु कौमन बिजहालतिन फतुसबिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। ये सूरतुल हुजरात की आयत नंबर 6 है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ऐ ईमान वालों, तुम्हें जब कोई ख़बर ला के दे तो पहले उस खबर की तस्दीक कर लो कि क्या वाकई ये सच्ची है या नहीं। और ये बात हमारे यहाँ आजकल बिल्कुल नहीं रही। इधर से मैसेज आया व्हाट्सएप में, आगे भेज दिया। इंतहाई गलत खबर है, इंतहाई मौजू और जाली मनगढ़ंत रिवायत है, हदीस रसूल के खाते में डाला, सारी दुनिया में पहुँचा दी। आप यहाँ ये बात जहन में रखें कि आज के दौर में हमें ये जो व्हाट्सएप वगैरह हैं या फेसबुक हैं या ये वो हैं, मीडिया का जितना भी सिलसिला है, इसको इस्तेमाल करने के लिए थोड़ा होश से काम लेना चाहिए। कोई भी खबर आए, कोई भी इतला आपके पास आए, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, ये और वो कहीं से आए, उसको पहले अच्छी तरह देख लें कि क्या ये बात सही भी है। आजकल कुछ ऐसे लोग हैं शातिर किस्म के, उन्हें मालूम है कि बुखारी बड़ी मशहूर है, मुसलमान अहले सुन्नत बुखारी के नाम से कबूल कर लेते हैं कि बुखारी चूँकि कुरान करीम के बाद सही तरीन किताब है, जब हवाले में लिखेंगे बुखारी तो ये मान जाएंगे। कोई भी बात लिखकर आखिर में बुखारी, और ऐसे वाक़ियात रूनमा हुए कि ऐसे वाक़ियात, ऐसे मैसेजेस आए व्हाट्सएप में, लिखा बुखारी और बुखारी में उस चीज़ का नामो निशान नहीं। एक तरफ लोगों का एतक़ाद इस तरह का है कि जो बुखारी में आ गया सब सही है, दूसरी तरफ कुछ लोगों के दिलों को ये बड़ी तकलीफ़ है कि ये लोग बुखारी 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 करते रहते हैं, बात करते हुए को हवाला दें, कहें ना कि ये सही बुखारी मौजूद है, हाँ इनको बुखारी के सिवा कोई बात ही नहीं आती। और कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि इन लोगों को बुखारी का बुखार आया हुआ है, यानी अंदर से बुग़्ज़ और हिकद कितना उबल उबल कर आता रहता है। लोगों का एतमाद है कि बुखारी सही तरीन किताब है, लिहाजा वो अपनी गलत बात को भी बुखारी के नाम पे डाल के लोगों में मरवज कर देते हैं। और हमने देखा बुखारी भेजो, मेरे पास 2000 आदमी हैं, 2000 को मैंने भेज दिया, उन 2000 के पास आके 2000 हैं, दिन चढ़ने से पहले लाखों लोगों तक वो गलत बात चली गई। कोई खबर आए, कोई बात आए, पहले तौसीक करो, तस्दीक करो कि ये वाकई सही है या नहीं। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा,
कफा बिलमर ए कदमन एदसा बिकुल समया, किसी के लिए यही काफ़ी है, किसी के झूठा होने के लिए काफ़ी है कि जो भी आए बयान करता फिर। यहाँ ये हदीस बिल्कुल फिट आती है, मैसेज आया आगे भेज दिया, मैसेज आया आगे भेज दिया, परवाह नहीं कि सही है गलत है कैसे आ रहा है क्यों आ रहा है। और मौजूदा दौर में ख़ास तौर पर कुछ लोगों ने एक रवैया अपनाया है कि रोज़ाना 1, 2, 4, 10 जाली रिवायत लोगों में भेजो, एक मौजू एक टारगेट सामने रख के उस मौजू की जाली रिवायत भेजते हैं, उन्हें मालूम है कि रोज़ 2-4 इधर से उधर से लोगों के कान पक जाए, लोगों की नज़रें जम जाएँ कि ये कोई बात है। जैसे कि यहूद का भी एक जुमला है ना मशहूर कि झूठ को इतने ज़ोर से बोलो कि वो सच नज़र आने लगे। आजकल एक टोले ने ज़ईफ़ बल्कि जाली और मनगढ़ रिवायत लोगों में मरवज करने के लिए ये रवैया अपनाया है, बकसरत बार बार ये रिवायत जो हैं लोगों में भेजो ताकि पता चल जाए कि ये सही है या लोगों को ये लगे कि ये सही है। हमें बहुत एहतियात से इस मीडिया को इस्तेमाल करना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी के वाक़या की तहकीक के से पहले जब एक जेश की तैयारी शुरू कर दी तो अल्लाह ने हुक्म नाज़िल फरमा दिया, फरमाया क्या ईमान वालों ऐसा नहीं कि खबर सुनी और फौरन जेश तैयार, अगर वो जेश चला जाता हमला कर देता सामने से कत्लोगात का सिलसिला शुरू हो जाता तो कल को नदामत होती या ना होती। अल्लाह ने साफ़ तौर पर फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू ऐ ईमान वालों इन जा अकुम फासिकुन बिनबा फतबयनू, अगर कोई फासिक तुम्हें खबर दे तो उसे तहकीक कर लो, उसकी तहकीक कर लो, अंतुसीबु कौमन बिजहाला, कहीं ऐसा ना हो कि तुम नादानी में किसी कौम पर हमला कर दो, फतुसबिहु अला मा फअलतुम नादिमीन, और फिर तुम जो कुछ कर चुके हो जो कुछ हो गया उसके नतीजा में तुम खुद नदामत का शर्मिंदगी का शिकार हो जाओ, इससे पहले बेहतर है कि अच्छी तरह तहकीक कर लो। और तहकीक करने का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम के दीगर मकामात पर भी फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज़ा दरबतुम फ़ी सबीलिल्लाहि फ़तबय्यनू, सूरह निसा आयत नंबर 94। यहाँ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यही फरमाया कि पहले अच्छी तरह तस्दीक कर लो तहकीक कर लो। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना, आपने जो इरशाद फरमाया अक़तलतहु बादमा क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये फरमाया है उमिरतु अन उक़ातिलन्नास हत्ता यक़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ये ख़वारिज के बारे में आपने ये भी यहाँ तक फरमाया ऐनम अलक़ीतुमूहु फ़क़्तुलूहुम, उन्हें जहाँ भी पाओ कत्ल कर दो, उन्हें खवारज को जहाँ भी पाओ कत्ल कर दो, बल्कि फरमाया लइन अदरकतुहुम लअक्तुलन्नहुम कत्ल आद, बाद रिवायत में है लअक्तुलन्नहुम कत्ल समूद, अगर मैं इन्हें कहीं पाऊँगा तो मैं आद व समूद की तरह इन्हें कत्ल करूँगा। ये कौन है? खवारज। और खवारज जो हैं उनको इस्लाम में, उनका इस्लाम में अमल दखल कुछ इस हद तक है कि सहाबा कराम अपनी नमाज़ों को उनके मुकाबले में हेज समझते थे, तिलावत इतनी अहम इतने बेहतरीन अंदाज से करते कि ये अपनी तिलावत को हेज समझते, नमाज़ें लिबास पोशाक यूँ समझें कि उनका पूरे का पूरा तरीक़ा कार जो है वो इतना आला था कि उन पे सहाबा कराम रशक करते कि क्या ये लोग हैं। लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें उनके अपने करतूतों के नतीजा में यहाँ तक पहुँचा दिया कि अगर ये मुझे मिलें तो मैं इनको कत्ल आद की तरह कत्ल करूँ, समूद की तरह कत्ल करूँ, तो इसका माना ये हुआ कि वो नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन कुछ कामों में आके जब मामला बिगड़ा तो फिर वही मामला हुआ जो जैसा कि सहाबा इकराम ने बनी हनीफा वालों के साथ किया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो गज़वा जिसमें ये खबर आई थी कि उस ज़कात नहीं दे रहे, वो गज़वा बनी अलमुस्तलक है, ज़कात से रोकने वालों के खिलाफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपना फ़ैसला कर लिया था कि हम इनसे जंग करेंगे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उससे मना कर दिया। जंग करने का इरादा आपने क्यों किया? ये है असल नुक्ता यहाँ। जंग करने का इरादा आपने इसलिए किया कि ये ज़कात का इनकार क्यों करते हैं,
हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने भी जंग का इरादा किया, जंग की मानईन ज़कात से, कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में ज़कात देते रहे हैं, आज अगर वो फरीज़ा ज़कात से इनकार करते हैं तो मैं उनसे जंग करूँगा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु शुरू में इंशराह सदर नहीं हुआ, कहाँ कि सिद्दीक अबू बकर तुम उन लोगों से जंग करोगे जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, वही बात जो यहाँ चल रही है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मैं हर उस शख्स से जंग करूँगा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो चाहे इकाल के बराबर यानी मामूली ज़कात भी देता था, आज अगर नहीं देगा ज़कात की फर्जियत और वजूब का इनकार करेगा मैं उससे जंग करूँगा। और थोड़े ही अरसा के अंदर अंदर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को इंशराह सदर हासिल हो गया, कबूल कर लिया कि सिद्दीक तुम सच्चे हो, तुम्हारा जो ये इकदाम है ये बिल्कुल सही है और दुरुस्त है। मुशरिकीन का एक शुबा और भी है, कहाँ कहाँ से दूर पार की कोड़ियाँ इकट्ठी कर कर के ये लोग लाते रहते हैं अपने शिर्क को सीधा करने के लिए, उधर से इधर से हाथ पांव जो कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा, तिनके को भी पकड़ के चाहेंगे कि हम कहीं पार लग जाएं, लेकिन कैसे लगेंगे पार जब नूर का ठेला चल रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इल्मे दीन अहले इल्म को दिया हुआ है उन्होंने सारे रास्ते मुनव्वर कर रखे हैं, तो ये तिनके विनके किसी के काम नहीं आ सकते। नया शुबा ये उन्होंने एक रखा हुआ है, कहते हैं कि क़यामत के दिन महशर के मैदान में भी तो लोग गैरुल्लाह से इस्तगासा करेंगे। वो जो मशहूर मारूफ हदीस है बुखारी शरीफ और दीगर किताबों में, जिसमें ये आता है कि सही बुखारी मुस्लिम तिरमिज़ी और मुस्लिम इमाम अहमद की हदीस है, एक वफद, मैंने ये बात मुख्तसरन पहले भी ज़िक्र की है कल भी, कि एक वफद उठेगा और वो अम्बिया किराम के पास बारी बारी जाएगा, आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएगा, नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएगा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाएगा, मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएगा, हत्ता के ईसा अलैहिस्सलाम तक जाएगा, आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएगा। आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे, आके कहता है कि तुम्हें अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया, तुम्हें जन्नत में बसाया, तारीफ़ें। कुदरती बात है, ये फितरती अमर है कि आदमी को जब किसी से काम होता है तो फिर थोड़ा सा कोशिश करता है कि इसको मैंने पहले पंप कर लूँ, आप ये हैं आप वो हैं, अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, जन्नत में बसाया, हमारी सिफारिश करो, अल्लाह से जाके हमारी सिफारिश करो कि हिसाबो किताब कायम हो, जिसको जन्नत में जाना है वो जन्नत में जाए, जिसको जहन्नम में जाना है वो जहन्नम में जाए। तो आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं तुम्हारी शिफात नहीं करूंगा, क्यों आप हमारी शिफात क्यों नहीं करेंगे? कहते हैं कि अल्लाह ने मुझे जन्नत में बसाया, अल्लाह ने मुझे अपने हाथ से बनाया, अल्लाह ने मुझे, तुम ये बातें कर रहे हो इशारे काम हुए, सारी जन्नत मेरे लिए खोल दी, कहाँ कि खाओ पियो रागादन है सुशेतुमा, जन्नत की नेमतों को खाओ, जहाँ से चाहो खाओ, खुल खुला के खाओ, वला तकरबा हादे शाजरा, छोटी सी एक शर्त लगाई थी कि इस दरख्त को नहीं छेड़ना, सारी नेमतें मौजूद हैं, सारी जन्नत तुम्हारे सामने है, लेकिन सिर्फ इस दरख्त को नहीं छेड़ना। और कहा कि मुझसे वो भी गलती हो गई थी, मैं नहीं जाता तुम्हारी सिफारत करने के लिए, कहीं ऐसा ना हो कि लेने के देने पड़ जाए, मैं जाऊं वहाँ तो अल्लाह कहे आओ पहले अपना तो हिसाब, तो बाद में तुम्हारा बात सुनेंगे। कहते हैं कि मैं इनकार कर देंगे, ये नबी सल्लम का इरशाद सही बुखारी मुस्लिम की हदीस में, ये बाद में नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे कि तू जद्दुल अंबिया है, आदम सानी है, जद्दुल अंबिया इब्राहिम है, आदम सानी है, और इनके भी तारीफ़ें करने के बाद कहेंगे कि हमारी बात करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सिफारिश करो कि ये हिसाब किताब का सिलसिला कायम हो, जन्नत वाले जन्नत में जाएं मज़े करें, और जिनका दूसरी तरफ ठिकाना है वो अपना ठिकाना पाएं। नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैं भी नहीं जाता, और उन्हें अपनी वो बात याद आ जाएगी कि बेटा मुसलमान नहीं हुआ था लेकिन तूफ़ान में गर्क होने लगा कनियान, तो उस वक़्त उनकी ज़बान से निकल गया कि या अल्लाह मेरा बेटा है, यानी मुसलमान नहीं काफरों के साथ काफर रहा, गर्क होते वक्त काफरों के साथ गर्क होने लगा। तो नूह अलैहिस्सलाम एक पिदरी शफ़क़त समझें, एक फितरती अमर है,
अल्लाह के सामने दरख्वास्त कर दी कि या अल्लाह, ये तो मेरा बेटा है, डूबने लगा है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक़्त जो अल्फाज इरशाद फरमाए, इन्नहु लैसा मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन गैर सालेह, ये तेरे अहल में से नहीं, इसका अमल गैर सालेह है। इस बात पे अगर थोड़ा सा गौर करें तो आप देखें हमारे यहाँ पाक व हिंद में किस तरह लोग कहते हैं कि मैं उसका मिलने वाला हूँ, मैं उसका अकीदतमंद हूँ, मैं उसका मुतवस्सिल हूँ, मैं उसका ये, मैं उसका ये। अगर इन रिश्तेदारियों से, इन वसीलों से, इन निस्बतों से अगर निजात होती तो यहाँ निजात हो जानी चाहिए थी। सगे बेटे नूह अलैहिस्सलाम का सगा बेटा, लेकिन बात नहीं मानी गई। अल्लाह ने झिड़कते हुए कह दिया कि ये तेरा, इन्नहु लैसा मिन अहलिक, तेरे अहल का फ़र्द नहीं, हालांकि वो नस्बी सुलभी बेटा है, सुलभी बेटा है। अल्लाह ने कहा ये तेरे अहल में से नहीं है, इन्नहु अमलुन गैरु सालेह, क्योंकि इसका अमल अच्छा नहीं। हम अमल जो भी चाहें करें, हम समझते हैं जी हम तो चूँकि चिश्ती हैं, हम तो सोरवर्दी हैं, हम तो चूँकि कादरी हैं, हमारा तो ताल्लुक ही बहुत बड़ी पार्टी से है, हमें कैसे कोई जहन्नम में डालेगा, नबी का बेटा जहन्नम में। और यहीं साथ ही थोड़ा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का भी जिक्र मौजूद है, वो भी जहन्नम में। वाकया कुरान करीम में, तफसीलात में मैं नहीं जाता। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम में, बीवी जहन्नम में, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जद्दुल अंबिया खलीलुल्लाह बाप जहन्नम में, बाप जहन्नम में। निस्बतें हैं ना, कितनी करीबी निस्बतें हैं। बीवी से बड़ी निस्बत शायद आज हम कोई मानते ही नहीं, बाकी सारी छोड़ देंगे, शादी हुई, माँ बाप गए, बहन भाई गए, मैं और मेरी बेगम। दो बीवियाँ जहन्नम में दो नबियों की। बाप बहुत बड़ा, इस हमारे दुनिया में अल्लाह के भेजने और दुनिया में लाने का सबब ये बाप है, कोई फ़ायदा नहीं दिया। और चचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचे जो इमामुल अंबिया व रुसुल हैं, दो चचे जहन्नमी ख़ास तौर पर जिनका जिक्र मौजूद है, अबू तालिब, सारी उम्र बड़ी खिदमत की लेकिन इस्लाम कबूल नहीं किया, नतीजा ये कि वो जहन्नम में जाएंगे, अगरचे उनको सज़ा सबसे कम होगी, सज़ा सबसे कम होगी। और वो सबसे कम सज़ा भी कितनी है, उनको जहन्नम की आग का जूता पहना दिया जाएगा, या यूं समझें कि उनको जहन्नम में टखनों तक, पाँव से लेके टखनों तक, ऊपर तक नहीं, जहन्नम में डाला जाएगा। सज़ा तो हुई, और थोड़ी भी क्या है, अगर हमें कोई कहे कि एक लम्हा के लिए कोयला अपने हाथ पर रखो गवारा होगा, नामुमकिन। जिसे डाल ही जहन्नम में दिया जाए पाँव समेत, कहा जाए कि यहीं रहना है, क्या आलम होगा। अबू लहब चचा है या नहीं, किसी की कोई निस्बत काम नहीं आई, वहाँ सिर्फ अमल काम आने वाला है, निस्बतें काम नहीं आएंगी। नूह अलैहिस्सलाम जाएंगे, नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैं नहीं तुम्हारी सिफारिश के लिए जाता, मेरा ये मामला मेरे बेटे की वजह से हुआ था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, खलीलुल्लाह हैं, अजीम इंसान हैं, वो भी कहेंगे मैं नहीं जाता। वो बुखारी शरीफ में वाक़या मौजूद है, तीन झूठ जो हैं कि कहीं मुझे अल्लाह ताला उन मामलात में ना पकड़ ले। हालाँकि अहले इल्म ने देखा है कि वो बज़ाहर झूठ थे, असलन वो झूठ भी नहीं थे। तफसीलात सारी जो हैं वो आपके इल्म में होंगी। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, वो भी कहेंगे कि मैं नहीं जाता, उन्हें अपनी बात याद आ जाएगी। वो कहते हैं कि मुझसे कत्ल हो गया था, मुझसे अपनी कौम के लोगों का एक कत्ल हो गया था, लिहाजा मैं नहीं जाता, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला मुझे उसी मामले में रोक ले। ईसा अलैहिस्सलाम से कहेंगे, वो कहते हैं मैं भी नहीं जाता। अब ये सारे नाम लेके कह रहे हैं कि इन सारे लोगों के पास वफद जाके बाकायदा इस्तगासा कर रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बातें हमें बयान फरमाई हैं, गोया कि आपने इस बात को कबूल किया कि उन्होंने इस्तगासा किया। और बिल आखिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएंगे और आप फरमाएंगे आना लहा, तुम्हारा काम ये मैं करता हूँ। कल मैंने ये बात जिक्र की थी
कि तुम्हारी सिफारिश मैं करता हूँ। वाक़ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे और ये वो शिफात कुबरा है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज़ है कि आप सजदा करेंगे, सजदे में आप फरमाते हैं कि मुझ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो महामद इल्हाम करेगा, वो बातें अल्लाह मुझे हमदो सुना की सिखलाएगा जो आज मैं नहीं कर सकता, किसी ने कभी ना की होंगी, उस वक्त मेरी ज़बान से अल्लाह वो कलिमात जारी करवाएगा और फिर मुझे कहेगा कि इरफा राशिक सल तोता, सर उठाओ मांगो, जो मांगोगे वो दिया जाएगा और तब ये बात आगे जो है होगी। कहते हैं कि नबियों के पास एक वफद जाएगा, वो माजरत कर देंगे, बात अलग है, लेकिन जाएगा इस्तगासा के लिए। तो इसका माना ये हुआ कि अल्लाह के बग़ैर किसी का इस्तगासा, अल्लाह को छोड़कर किसी से इस्तगासा करना शिर्क नहीं है। तुम कहते हो ये शिर्क है, ये शिर्क है, ये शिर्क है, ये नबियों के पास लोग जा रहे हैं, हमारे नबी सही बुखारी मुस्लिम की हदीस में बता रहे हैं कि वो जाएंगे, ऐसा होगा, तो क्या ये हमारे हक में नहीं जाता कि इस्तगासा जायज़ है गैरुल्लाह से? इतराज़ तो बहुत बड़ा है ना, शुबा बहुत बड़ा है, और ये वाक्या भी बिल्कुल सच्चा है। जबकि शेखुल इस्लाम कहते हैं कि हम इस्तगासे का मुतलक इनकार नहीं करते, हम ये नहीं कहते कि किसी से तावन तलब करना हर हाल में जायज़ नहीं। हमारे कोर्ट कचहरी में अल्फाज चलते रहते हैं, वकील इस्तगासा, वकील हुकूमत, सरकारी ये वकील है, ये इस्तगासा का वकील है, ये फलां है। इस्तगासा उन उमूर में जो किसी के बस में हो जायज़ है, इस्तगासा या मदद तलब करना। मैं आप मिसाल के तौर पर, ये मेरे पास तो पानी की दो बोतलें पड़ी हैं, अगर यहाँ ना होती मुझे हाजत होती, मैं कहता कि मुझे इमरान साहब पानी पकड़ाइए, इस्तगासा तो है या नहीं? और ये मुझे उठ के बोतल पकड़ा देते क्योंकि इनके पास है, मौजूद है, करीब में है, इनकी ताकत में है या नहीं? ये इस्तगासा मना नहीं है, हम इस्तगासे का मुतलकन इनकार नहीं करते। इस्तगासा वो मना है कि जो सामने वाले की ताकत में ना हो और मैं फिर भी उसे मुतालबा करूं, जैसे हमारे किसी पीर की कब्र पे जाके कहेंगे कि बेटा हमें बेटा चाहिए। और बाकायदा ये वाक़ियात हकायतें मौजूद हैं, कल मैंने एक इशारा दिया था ना, लिल्ला कुकड़ ते दे दे पुत्र, रिश्वत जाके मज़ार पे पेश करते हैं कि वो बाकायदा कहते हैं कि चोंच, जिसने जिक्र किया ये वाक़या, कहते हैं कि मुर्गे को ऐसे पकड़ा हुआ है, चोंच उसके मज़ार पे मारती है, लिल्ला कुकड़ दे दे पुत्र। अब पता नहीं अंदर ही अंदर ये भी मालूम हो कि थोड़ा पीछे रहूँगी तो कुकड़ शायद नज़र नहीं आएगा उसको, इसकी चोंच इसको लगवाएं, अंदर ही अंदर से शायद ये भी कोई एहसास हो। बहरहाल जो बात किसी के बस में है उसमें मुतालबा करना, ये इस्तगासा मना नहीं, ये इस्तिमदाद जायज़ है। कहते हैं कि इस्तगासा मखलूक के साथ जिस पर उसको कुदरत हासिल है, मखलूक को, मखलूक से मदद तलब करना जो उसके बस में है ये मना नहीं है। और मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़या में ये बात मौजूद है, फस्तगासहुल्लज़ी मिन शियातिही अलल्लज़ी मिन अदुवही, ये वाक़या भी कुरान करीम में वही, जो मूसा अलैहिस्सलाम माजरत करेंगे उनसे, उनके अपने कबीले अपने ख़ानदान के फ़र्द ने कहा कि मुझे ये मार रहा है, पहुँचो, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहुँच गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने मुखालफ पार्टी के आदमी को मुक्का दे मारा और फिर क्या हुआ, कुरान करीम ने वाक़या बयान किया है, फवकज़ह मूसा फ़क़ज़ा अलैहि, मूसा अलैहिस्सलाम ने मुक्का मारा, सामने वाले की जान निकल गई। नबी का मुक्का, कोई हमारा आपका मुक्का तो नहीं था ना, या किसी पहलवान का मुक्का नहीं था, नबी का मुक्का, मुक्का मारा उसकी जान निकल गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से उनकी कौम के आदमी ने मदद तलब की, किस की, कि आओ और मुझे इसे छुड़ाओ, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं। अभी मिसाल के तौर पर दो आदमी अगर झगड़ पड़ते हैं, एक आदमी किसी तीसरे को आवाज़ देता है यार मुझे ये मार रहा है, तो ठीक है वो आएगा आके छुड़ा देगा, उसके बस में है, ये मना नहीं है, वो मना है। औलाद देना अल्लाह का काम है, गैरुल्लाह से इस्तगासा करेंगे मना है, बारिश बरसाना अल्लाह का काम है, कब्र वाले से कहेंगे मना है,
बीमारी से शफा देना अल्लाह का काम है, किसी मज़ार वाले से कहेंगे तो ये इस्तगासा मिन गैरिल्लाह या इस्तिमदाद मिन गैरिल्लाह है, ये जायज़ नहीं है। और हमारे यहाँ ऐसा मशहूर है, कुछ लोग बड़े स्पेशलिस्ट शुमार किए गए पीरों में से, फलां कब्र पे जाओ तुम्हारी ख़ारिश दूर हो जाएगी। पता नहीं आपके इलम में है या नहीं, हमारे सियालकोट के बॉर्डर साइड में एक मज़ार है, हसन अब्दाल, एक मज़ार है, कहते हैं कि वहाँ अगर कोई आदमी ख़ारिश वाला जाए, वहाँ जाए तो उसकी ख़ारिश ख़त्म हो जाती, यानी ये ख़ारिश स्पेशलिस्ट हो गए, इनकी दवाई ख़ारिश के लिए ख़ास। वहाँ कोई पानी है, कहते हैं कि उसका पानी आके ला के मल लो, ख़ारिश ख़त्म हो जाएगी। कोई औलाद स्पेशलिस्ट कहेंगे कि वहाँ जाओ बच्चा मिलेगा, यकीनी मिलेगा। और फिर हमारे यहाँ यकीनन लोग जाते हैं मज़ारों पे, औलादें मांगते हैं, और शिर्क का इस हद तक दौरा हो चुका है कि कुछ लोग तो फिर बच्चों के नाम तक ऐसे रख देते हैं कि वो शिर्क झलकता है उन नामों से। पीरा देता नाम है या नहीं हमारे पाकिस्तान इंडिया में, पीरा देता, अल्लाह देता नहीं। और पीर शायद एक पीर ने दिया, या पीरा तो जमा का लफ्ज़ है ना। अब चलो अगर हम जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें तो मुफरद मोहतरम कर लेते हैं, जैसे कहते हैं ना साढ़े उस्तादा ने दिता, उस्ताद तो एक ही था वो, उसने अगर एहतरामन मान लें तो ये है, और अगर जमा का सीगा मानें तो पता नहीं कितने मज़ारों पे जाके वो पीरों से जमा करके लाई बैठा। इंतहाई पतले दर्जे की हालत, और शिरक में डूबे हुए लोग, नाम भी इतना गलत जो है वो रख दिया। हमारे एक शायर ने कहा है, पंजाबी शायर है, पुत्र दिता जात इलाही नहीं, पुत्र दिता जात इलाही नहीं, तू देंदी फिरें दुआई नहीं, मेरी पीरां बूटी लाई नहीं, ना एडा कुफर गुजार। शायर कहता है कि बेटा तो दिया जात इलाही नहीं, और तू ये दुआई देती फिर रही है कि मेरा बूटा पीरों ने लगाया है, बूटा लगाया यानी बेटा मुझे दिया है। कहते हैं कि इतना बड़ा कुफर तो ना करो, बेटा अल्लाह ने दिया, तुमने अपने पीर के खाते में डाल दिया है। तो ये हमारे यहाँ वाकया ऐसा चल रहा है, हो रहा है। इसी तरह इंसान अपने साथी से जंग में मदद तलब कर लेता है, मुमकिन है, जायज़ है। कहते हैं हम इस इस्तगासे का इनकार नहीं करते, लेकिन किसी कब्र के पास जाकर मुर्दे से जाके इस्तगासा करना, और वो भी उन पर जिस पर उसकी ताकत कुदरत नहीं है, ऐसा इस्तगासा जायज़ नहीं है। जब ये बात साबित हो गई, फल इस्तगासा तो बिल अंबिया यौम अल क़ियामा युरीदुन मिनहुम अन यदुल्लाह ताला, ये जो अंबिया से इस्तगासा किया जाएगा, कहा कि नूह अलैहि सलाम के पास, आदम अलैहि सलाम, नूह अलैहि सलाम, मूसा अलैहि सलाम, ईसा अलैहि सलाम, इब्राहिम खलील, सब के पास जाएंगे तो उनसे जाके क्या कहेंगे, हमें जहन्नम में डाल दो, जन्नत में डाल दो? नहीं, उनसे कहेंगे कि हमारी सिफारिश करो अल्लाह से, अल्लाह से दुआ करो कि हमारे लिए मैदान कायम हो, मीज़ान कायम हो, और लोगों का हिसाब किताब शुरू हो, और हमारी यहाँ से जान छूटे। क्योंकि उस मैदान के अंदर इंतहाई हौलनाकी, उस मैदान में सूरज कहाँ है, सवा नेज़े पर, सवा मील, एक मील पर, एक मील को कितना लंबा करेंगे आप, अगर सुरमे की सिलाई का मील कहें, उसको भी मील कहा जाता है, जो सुरमेदानी है उसके अंदर जो सिलाई होती है जो आँखों में डालते हैं, वो मील है, वो कितनी है, तीसरा हिस्सा फुट का, बड़ी किसी ने रखी हुई आधा फुट मान लेते हैं, कोई बात नहीं, फुट भी मान लें, अगर सूरज यहाँ आ गया तो क्या होगा। और अगर मील मान लेते हैं जो हमारा है 1.5 किलोमीटर का, तो सूरज कहाँ होगा। अगर हाशमी मील मानते हैं तो वो 1.5 किलो से ज़्यादा है, 9 मील के 27 किलोमीटर बनते हैं हाशमी मील के हिसाब से, तो वो कितना हो गया, 3 किलोमीटर। अगर 3 किलोमीटर ये सूरज आज आए तो नीचे वालों का क्या हाल होगा, आज इतना दूर सूरज है तब भी गर्मियों में क्या हाल हो जाता है।
उस महशर के मैदान में हौलनाकियाँ, उसमें परेशानियाँ, उसमें बार बार प्यास। लोग कहेंगे कि अंबिया से जाके अंबिया से ये मुतालबा करेंगे कि हमारी सिफारिश करो, हमारी यहाँ से जान छूटे, जिसको जहाँ जाना है जाए, और ख़ास तौर पर जो अहले जन्नत हैं वो अपनी नेमतों में जाएं और जाके अल्लाह की दी हुई नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ हों। तो उनका ये कहना जो है वो कोई ऐसी बात नहीं है कि जो उनके बस से बाहर थी। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल कहा, कोई अपना उज़र माजरत, कोई चीज़, कोई गलती कुताही याद नहीं आई, साफ कहा कि मैं तुम्हारी सिफारिश के लिए जाता हूँ। नबियों में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़यामत के दिन हमारे नबी को अमामत अता फरमा दी। इस तरह से सारे नबियों ने हज़ब कर दिया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, मैं जाता हूँ। हमारे नबी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में भी इमाम बनाया तमाम नबियों का। वो वाक़या मारूफ है, मेराज के वाक़या, और यूँ कहें कि इसरा और मेराज के वस्त में बैतुल मक़दस में जो दो रखते नमाज पढ़ी गई या जितनी पढ़ी गई, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया की इमामत कराई, और उसी वजह से आपको इमामुल अंबिया व रसूल कहा जाता है। वही इमामत महशर के दिन फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करेगा। सारे नबी जो हैं वो इनकार कर देंगे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार नहीं करेंगे। ठीक है, अज़ान इशा की अब होने लगी है, इंशाल्लाह बाकी।